See, this sum would be your homework now. A construction company has three contracts for the year ended 31st December. Now, in each year, there are three contracts, three different. So, A, B, C. In one table, you can make particulars A, B, C and then particulars A, B, C. Just as we have done with that sum, A, B and P, Q. You remember? So yes, ma'am. Yeah. So what all is given here? Contract price, material issued to contract will be shown on the debit side. Labor, debit side. Contract charges, debit side. Supervision charges, debit side. Architect fees. Tell me, architect fees. Debit side. Yes. Insurance charges. Debit side. Very good. Work certified and uncertified. Both will go to credit the side. Under WIP. Under WIP. Very good. Amount received from contractee. Contract account banega. Ledger banega contract account. Very good. Aur vaha kahan jayega? Credit side. By bank account. Very good. And this is closing stock of material. So this credit will go to side. The credit side of contract account. Credit side of contract account. Total depreciation is 11,200 to be allocated to all the contracts in the ratio of work certified. अब वो क्या बोल रहे हैं? आपको total depreciation दे दिया 11,200. अब आपको बताया नहीं कि A का, अब देखो हमारे पास क्या है इधर, contract price, material. ठीक है, कोई बात नहीं. मतलब डेप्रिसिएशन हमको चार्ज करना है. डेप्रिसिएशन क्या होता है? खर्चा. खर्चा जब होता है तो हम लोग उसको कहाँ चार्ज करते हैं? कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के क्रेडिट साइड में. क्रेडिट के डेबिट. क्या बोल रहे हो? जब कोई खर्चा होता है तो डेबिट साइड में रिकॉर्ड करते हैं कि क्रेडिट साइड में? डेबिट साइड में. तो आपने क्रेडिट साइड कैसे बोल दिया? इट हैज टू बी ऑन द डेबिट साइड बिकॉज डेप्रिसिएशन इनकी तरह खर्चा है. लेबर, सब कॉन्ट्रैक्ट चार्जेस, सुपरविजन, आर्किटेक्ट फीस, इंश्योरेंस चार्जेस. सो इन सब की तरह एक और खर्चा डेप्रिसिएशन. लेकिन उसका ना खर्चा हमको टोटल दिया हुआ 11,200. यहाँ पे कैसे तीनों में बांट के दिया है? 12,000, 18,000, 15,000 सुपरविजन चार्जेस. लेकिन अब मैं डेप्रिसिएशन 11,200 में से ए बी सी को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करूं? इन द रेशियो ऑफ वर्क सर्टिफाइड. वर्क सर्टिफाइड मतलब कितना है? ये देखो, वर्क सर्टिफाइड कितना है? 4 लाख, 5 लाख, 5 लाख. कॉमन जीरोस कैंसिल करो. 4:5:5. यस यस मैम. वेरी सिंपल. एक वर्किंग नोट बना देना. रेशियो ऑफ वर्क सर्टिफाइड इज 4:5:5. अब जो आपका 11,200 का डेप्रिसिएशन है, दैट हैज टू बी डिवाइडेड इन 4:5:5 का रेशियो. समझा मैम. ठीक है, ओके. चलो आगे देखो. ये सम तो बहुत इजी आपके लिए हो जाएगा आपका. अब हम लोग है ना, ये सम ऑलरेडी हमने किया था उस दिन. आई जस्ट रिमेम्बर दिस सम. ये ऑलरेडी हमने ए एंड बी वाला किया हुआ है. ठीक है. और yes, so I want to start with this running contract. Before starting with running contract, yesterday the problem of laptop occurred and therefore I'm not satisfied with the lecture of yesterday. So let's have a revision, a quick revision of whatever rules we have done yesterday. Okay, so just is this screen available? I mean, it is visible. मैम आपकी आवाज बहुत स्लो आ रही. मैम ये स्क्रीन विजिबल है ठीक से यहाँ पर? हाँ मैम. जो मैंने ओपन किया है हैंड रिटन वाला? यस मैम. ठीक है. यस मैम. जस्ट या वी विल स्टार्ट. हाँ, 5 मिनट में हम इसको रिवाइज कर लेंगे. See, these are the 8 rules of running contract that we had done yesterday very systematically, but still let us have a quick revision of whatever we have done. See, first rule, from first to fourth, everything is related to brought down. So brought down is done on the opposite side of the next year. Okay, suppose if you have a first rule, you have related to work certified and uncertified. So work certified and uncertified of a particular year, suppose 2013, will be taken to the next year
on the credit side, because work certified and uncertified is shown on the debit side. So it will be brought down to the next year, means 2014 year, to the credit side of the contract account. Okay. Next, plant at site, material at site, stores at site, everything which is at site at the closing date. Suppose on 31st March 2013. Now you have a plant at site and material at site. So you will bring this material and plant in the next year and will be recorded on the debit side of contract account of the next year. Means 2014, 1st April, sorry, it will be 31st March 2013. So it will be shown on the 1st April 2013 and 14. It will be shown for 13 and 14 year. Okay, the next year will be 13 and 14. So it will be brought down to the debit side of the next year. Okay, WIP reserve, the reserve that we create, the reserve that we create from the notional profit, it is kept for tomorrow. It is kept for the expenses to be done for tomorrow's, to carry on tomorrow's contract, maybe for the future contract. Okay, which is going on for maybe more than 1 year, and that is known as running contract. No, so because it is running contract, we are carrying on the contract for more than 1 year. Therefore, you need to keep something reserved for tomorrow. Okay, for the next year. Therefore, WIP reserve is always for the next year. Okay, and it is a part of notional profit of current year, and you have to brought down it to the next year. So to bring it down to the next year, you have to show it on the credit side of the next year. Why? Because we always write 2WIP reserve. So it is shown on the debit side. But to bring it down to the next year, you need to show on the credit side. Is it now clear? Yes, ma'am. Yeah. Yes, ma'am. Next is balance in the contractee's account will be transferred to the credit side of contractee's account of the next year. Now he is speaking about cash received from contractee. So whatever cash received from contractee is shown on the credit side, and then we close the account, and then there is a closing balance which is known as 2 balance brought down. Do you remember? In the contractee's account, you show no by bank account. Yes, ma'am. So when we close the account, there is a balancing figure which is known as 2 balance brought down on the debit side. That 2 balance brought down will be shown on the credit side, will be brought down to the credit side of the contractee's account of the next year. Yes, ma'am. Okay. Yesterday we have discussed about this thing also. Anyways, we are going to do practical questions. So anyways, if you have any doubts, it will be cleared in the practical questions. Yes, ma'am. Yeah. Now, next is, while recording or writing WIP, specifically when I talk about WIP, I'm specifically talking about here is work certified. I'm talking about work certified. Okay. So, specifically, जब हम work certified को record करते हैं, लिखते हैं, so next year भी तो there is some amount of work certification, no? There is some amount of work certified in the next year also. Therefore, that particular work certified of the next year will be written as cumulative figure. Suppose first year's work certified was 2 lakhs and third year's work certified is 1 lakh. So how much we will write? 1 lakh only, or we will have to write to 3 lakhs? 3 lakhs. Yes, cumulative means you have to add previous figure and... You have to add the previous figure. Yeah. Ma'am, aapki awaaz nahi aa rahi hai. Abhi aa rahi hai? Yes, ma'am. ठीक है, ये सबको समझ में आया. क्यूमुलेटिव फिगर्स रिकॉर्ड करनी होती है जब हम WIP लिखते हैं क्रेडिट साइड में, बाय WIP वर्क सर्टिफाइड एंड अनसर्टिफाइड. सो मैं किसकी बात कर रही हूँ? ओनली वर्क सर्टिफाइड. ओके. यस यस. क्लियर एवरीवन? यस मैम. ओके. नाउ नेक्स्ट रूल इज सिक्स्थ रूल. प्लीज पे अटेंशन टू द सिक्स्थ रूल.
इन द फॉर्मूला ऑफ परसेंटेज ऑफ वर्क सर्टिफाइड क्यूमुलेटिव फिगर्स विल बी कंसिडर्ड. मीन्स वॉट कैन समबडी टेल मी अबाउट दिस? यस. मैम जो फॉर्मूला है डब्ल्यू सी का, जो हम लोग उसका परसेंटेज निकालते हैं उसको कम्युनिटी फिगर्स कंसीडर करेंगे. वेरी गुड. आप क्या फॉर्मूला लगाते हो? वेरी गुड, आपने बिल्कुल सही बोला. वर्क सर्टिफाइड की परसेंटेज जो निकालते हैं उसके लिए हम जो फॉर्मूला लगाते हैं उसमें हमको क्यूमुलेटिव फिगर कंसिडर करनी है. यस मैम. वर्क सर्टिफाइड डिवाइड बाय वर्क सर्टिफाइड डिवाइड बाय कॉन्ट्रैक्ट प्राइस इनटू 100. वेरी गुड. So it is work certified divided by contract price into 100. So work yeah. certified की जो figure है ना वो cumulative figure consider करनी है. Yes ma'am. ठीक है. आगे upcoming years में जैसे first year में तो वो ही figure लेंगे ना, 2 lakhs है तो 2 lakhs ही लेंगे. लेकिन yes. अगर third year में 1 lakh है तो 1 lakh नहीं लेंगे, 2+1 3 lakhs लेंगे cumulative. Yes ma'am. Okay. Yes. Next. 2/3 और 1/3 वाली जो फॉर्मूला लगाते हैं उसमें भी हम क्यूमुलेटिव फिगर्स लेंगे. किसकी? कैश रिसीव्ड एंड वर्क सर्टिफाइड. फॉर्मूला क्या होती है 2/3 और 1/3 की? 2/3 इनटू टेल मी 2/3 इनटू नोशनल प्रॉफिट. यस. इनटू कैश रिसीव्ड अपॉन वर्क सर्टिफाइड. वेरी गुड, वेरी गुड. तुम लोग को 50-50% मार्क्स है ना, आधा उसने बताया आधा उसने. नो मैम, वो शिवानी अटक गई तो फिर मैंने कंप्लीट कर. वेरी गुड. चलो बढ़िया. चलो वेरी गुड, वेरी गुड. सो दिस इज फॉर्मूला ऑफ 2/3. सो 2/3 इनटू नोशनल प्रॉफिट इनटू कैश रिसीव्ड अपॉन वर्क सर्टिफाइड. तो नोशनल प्रॉफिट तो वो ही लोगे ना जो पर्टिकुलर ईयर का आया है. फर्स्ट ईयर का जो नोशनल प्रॉफिट होगा वो फर्स्ट ईयर का लेंगे, सेकंड ईयर का जो नोशनल प्रॉफिट होगा वो सेकंड ईयर की फॉर्मूला में लेंगे. लेकिन जो कैश रिसीव्ड और वर्क सर्टिफाइड है ना वो क्यूमुलेटिव लेना है. Is it now clear? Yes, ma'am. In the yes, last ma'am. rule, 8th rule, in the receipt, for the receipt of cash from the contractee, individual work certified is considered. जब हम contractee से cash लेते हैं ना, तो work certified की percentage पे अगर आपका work cash received होगा, तो उसको individual consider करने का. Example, वो बोलता है वर्क सर्टिफाइड जितना भी हुआ उसका 90% कैश रिसीव हो रहा है कॉन्ट्रैक्टी से. तो अगर समझो फर्स्ट ईयर का वर्क सर्टिफाइड है 1 lakh, चलो 2 lakhs पहले जैसा सेम एग्जांपल, वर्क सर्टिफाइड 2 lakhs है तो 2 lakhs का 90% 1,80,000 होता है. यस और नो? यस मैम. कैश मिल गई yes, आपको फर्स्ट ईयर में 1,80,000 हो गया, बात खत्म, फिनिश. अब जब आप सेकेंड ईयर में आओगे तो वर्क सर्टिफाइड है 1 lakh rupees. वैसे तो हमने वर्क सर्टिफाइड को, वैसे तो हमने ऊपर वर्क सर्टिफाइड को जब रिकॉर्ड किया है रूल नंबर 5, जब हमने ऊपर वर्क सर्टिफाइड को रिकॉर्ड किया है बाय WIP वर्क सर्टिफाइड, तब तो हमने 3 lakhs लिखा है, लिखा हमने 3 lakhs है. लेकिन जब हम कैश की कैलकुलेशन करेंगे 90% निकालने के लिए, तब हम कौन सा वर्क सर्टिफाइड लेंगे? करंट ईयर का 1 lakh rupees. इंडिविजुअल मतलब करंट ईयर का जो अकेला अमाउंट है ना, इंडिविजुअल अमाउंट है ना, वो लेंगे. ग्रुप वाला अमाउंट नहीं लेंगे. क्यूमुलेटिव फिगर 1 lakh + 2 lakh 3 lakh नहीं. yes, क्यों? लॉजिक क्या है? क्योंकि 2 lakhs पे तो ऑलरेडी आप 90% ले चुके हो ना, तो आप बाकी 1 lakh पे 90% लोगे ना. 3 lakh पे कैसे 90% ले लोगे? मतलब कॉन्ट्रैक्टी से आप डबल डबल चार्ज करोगे? नहीं, तो 90,000 ही आएगा. हाँ, 1 lakh का 90% 90,000. सो पहले 1,80,000 ले चुके हो, अभी 90,000 लिया. आप दोनों को ऐड कीजिए, 1,80,000 + 90 कितना होता है? 270 होता है शायद. यस यस. अब 3 lakhs का 90% निकाल के देखो, 270 आएगा. जो टोटल वर्क सर्टिफाइड था ना 3 lakhs, अगर टोटल चेक करना है 3 lakhs का 90%, अब तक कितना पैसा मिल जाना चाहिए था? तो 270 तो मिला है ना. 270 फर्स्ट ईयर में 180 इंस्टॉलमेंट दिया था, अब 90 का इंस्टॉलमेंट मिला कॉन्ट्रैक्टी से, हो गया ना 270. बरोबर है ना? पर ये तो कोई सही बात नहीं है कि आप 3 lakh का 90% निकाल के वापस उनसे पूरा पैसा लो जो फर्स्ट ईयर में भी वो बेचारा दे चुका था. ये तो ठीक बात नहीं होगी. सो इसीलिए ये रूल नंबर 8 बना दिया. आई बात समझ में? सारे 8 रूल्स ठीक है? अभी कोई yes, ma'am. नहीं ना? ठीक है, ओके.
So now what will I do is इसको मैं मिनिमाइज कर देती हूँ. हाँ, स्क्रीन विजिबल है, क्वेश्चन विजिबल है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत, पर रनिंग कॉन्ट्रैक्ट है, मतलब लेंथी है. अभी देखो, फॉलोइंग इंफॉर्मेशन रिलेट्स टू बिल्डिंग, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन चल रही है, बिल्डिंग का कॉन्ट्रैक्ट है फॉर ₹10 लाख. ठीक है, पूरी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करनी है और कोटेशन प्राइस है 10 लाख. पता नहीं कौन से जमाने की बात कर रहे हैं, अभी तो एक बिल्डिंग 10 लाख की नहीं, एक घर होता है 50 लाख का, 40 लाख का, पूरी बिल्डिंग आप सोच सकते हो कितने वैल्यू की होगी. ठीक है, यस मैम, कोई बात नहीं, ये तो जो फिगर्स दे रहे हैं हम वो ले लेंगे. द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन रिलेट्स टू द बिल्डिंग कॉन्ट्रैक्ट फॉर ₹10 लाख एंड फॉर विच 80%, प्लीज ध्यान से सुनो, कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस कितना है 10 लाख, एंड फॉर विच 80% of the value of work in progress as certified by the architect is being paid by the contractee. मतलब जितना भी आपका work certified होगा ना, architect ने आपको बोल दिया, आपको मतलब client को, customer को, contractee को, आपको बोल दिया गया है, architect ने आपको बोल दिया कि जितना जितना काम आप work certified करते जाओगे, value of work in progress as certified, तो आपको उसका 80% पे करना पड़ेगा, इज बीइंग पेड बाय द कॉन्ट्रैक्टी. इतना क्लियर है, ये क्या है, ये 80% बीइंग पेड बाय द कॉन्ट्रैक्टी, ये क्या है, कैश रिसीव्ड, कैश रिसीव्ड, वेरी गुड. तो आप एज अ कॉन्ट्रैक्टी मुझे कैश कितना दोगे, 80% ऑफ 8 लाख, 80% ऑफ 10 लाख, 80, हां नहीं, 10 लाख तो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है, एंड कॉन्ट्रैक्ट प्राइस 10 लाख के बाद एंड बोला है ना, तो अभी मिक्स मत करो, एंड मतलब दूसरा सेंटेंस आ गया, 80% ऑफ, ऑफ को देखो, 80% ऑफ वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड, वैल्यू ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस एज सर्टिफाइड, यस, वर्क सर्टिफाइड, हाँ वो नीचे दिया हुआ है टेबल के अंदर, वर्क सर्टिफाइड ऑलरेडी गिवन, उसका 80% कैश रिसीव्ड है. कितना सिंपल है, और आप कितनी बड़ी मिस्टेक कर रहे हो. यस मैम, प्लीज ध्यान दो. चलो आगे देखो, अभी 3 इयर्स 3 इयर्स दिए हुए, 1 ईयर 2 ईयर 3 ईयर. अब 3 इयर्स का मुझे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाना है, मतलब ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ना वो 3rd ईयर में कंप्लीट हो रहा है. मैम आपको कैसे पता चला 3rd ईयर में कंप्लीट हो रहा है? हाँ मुझे पता चल गया, क्योंकि 3rd ईयर में वर्क अनसर्टिफाइड है ही नहीं. अनसर्टिफाइड देखो 3rd ईयर में निल है, और दूसरा भी प्रूफ है, वर्क सर्टिफाइड को देखो, वर्क सर्टिफाइड लास्ट ईयर का कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से मैच हो रहा है अमाउंट, मतलब क्यूमुलेटिव फिगर्स दी हुई हैं. यस मैम, देखो अगर वर्क सर्टिफाइड लास्ट ईयर, वर्क सर्टिफाइड अगर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से मैच हो रहा है, तो मतलब क्यूमुलेटिव फिगर्स हैं. देखो ना, 2,53,000, 7,50,000, 10 लाख, अगर ये 10 लाख लास्ट ईयर का कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से मैच हो रहा है, तो मतलब मेरा जो वर्क सर्टिफाइड है वो क्यूमुलेटिव फिगर है. कौन सा फिगर है बोलो? क्यूमुलेटिव फिगर है, वेरी गुड. तो इसका मतलब क्या हुआ, मुझे क्यूमुलेटिव बनाने की जरूरत नहीं है. रूल नंबर 5, वो बोलता है ना, वर्क सर्टिफाइड को जब जब आप रिकॉर्ड करोगे क्रेडिट साइड में, तब तब आप उसको क्यूमुलेटिव लिखोगे. रूल नंबर 5 याद है सबको? यस मैम. अभी वो ऑलरेडी गिवन है, मुझे अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी गिवन है. समझ में आया? ये भी मैंने आपको कल एक्सप्लेन किया था. ठीक है, यस मैम, आगे बढ़े. यस मैम, याद है. यस, आगे बढ़े. हाँ ठीक है. अभी देखो क्या क्या दिया हुआ है, मटेरियल इशू, डायरेक्ट वेजेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, वर्क सर्टिफाइड, अनसर्टिफाइड, प्लांट इशूड, मतलब ये कॉस्ट है मेरी, मटेरियल ऑन साइट, मतलब ये क्लोजिंग मटेरियल है, वैल्यू ऑफ द प्लांट एट द एंड ऑफ 1, 2 एंड 3 ईयर वॉज, अभी ये रिटन डाउन वैल्यूज दी गई है प्लांट की, 11,200, 7,000 एंड 3,000 रिस्पेक्टिवली. मतलब फर्स्ट प्लांट का कितना है, 11,200, सेकेंड प्लांट का कितना है, 7,000, और थर्ड प्लांट का, थर्ड ईयर का, सॉरी थर्ड ईयर का 3,000. ये क्या दी गई हुई है, वैल्यू ऑफ द प्लांट एट द एंड, एट द एंड तो रिटन डाउन वैल्यू ही होगा ना ये. यस मैम, कॉमन सेंस.
इसका मतलब उन्होंने डेप्रिसिएशन नहीं बताया है, लेकिन रिटन डाउन वैल्यू तो बताई है ना, तो डेप्रिसिएशन तो हम निकाल सकते हैं। हाँ, बीच का जो अमाउंट होगा वो डेप्रिसिएशन होगा। अभी समझ में आया सबको? यस मैम। प्रिपेयर द कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट फॉर दीज थ्री इयर्स टेकिंग इनटू अकाउंट सच प्रॉफिट एज यू थिंक प्रॉपर फॉर इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट, मतलब नोशनल प्रॉफिट, मतलब आपको जो लगता है नोशनल प्रॉफिट सही है वो आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के लिए भी कैलकुलेट कीजिए। तो थर्ड ईयर के लिए नोशनल प्रॉफिट नहीं निकालना है क्या मैम? बिल्कुल नहीं, क्योंकि थर्ड ईयर में नोशनल प्रॉफिट क्यों निकालोगे, रियल नेट प्रॉफिट निकालोगे ना, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट फिनिश हो गया, जो बचेगा वो मेरा नेट प्रॉफिट, मेरे जेब में जाएगा वो। नहीं समझा? समझा मैम। तो वो क्या बोल रहा है, जो आपको सही लगे वो प्रॉफिट निकालिए इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट के लिए। तो जो कंप्लीट कॉन्ट्रैक्ट के लिए तो वो तो ऑटोमेटिकली खुद ही आ जाएगा ना, जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो तो ऑटोमेटिकली नेट प्रॉफिट होगा। नेट मतलब रियल प्रॉफिट, नोशनल मतलब अंदाजे से एस्टिमेट करते हुए हम निकालते हैं, ठीक है? यस मैम। चलो स्टार्ट करें अभी। तो आपको है ना कॉलम्स कैसे बनाने हैं, पहले मेरा सुन लीजिए अच्छे से। पहले फर्स्ट ईयर का कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाना है और कॉन्ट्रैक्ट ही अकाउंट बनाना है। ये फर्स्ट पेज पे बनाओगे आप, देख लो पूरा पेज चाहिए मुझे, आपको दिख रहा है ये हाफ पेज है, लेकिन नहीं पूरा पेज लग जाता है अपने को। एक पूरे पेज पे बनाएंगे आप फर्स्ट ईयर का कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, उसके नीचे चार लाइंस का कॉन्ट्रैक्ट ही अकाउंट, ऊपर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, नीचे कॉन्ट्रैक्ट ही अकाउंट। समझ में आया? यस मैम। कैसे बनाना है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट? पर्टिकुलर्स इनर कॉलम एंड आउटर कॉलम, पर्टिकुलर्स इनर कॉलम एंड आउटर कॉलम। कॉन्ट्रैक्ट ही अकाउंट के लिए मुझे इनर एंड आउटर कॉलम की बिल्कुल जरूरत नहीं है, सिर्फ पर्टिकुलर्स अमाउंट, पर्टिकुलर्स अमाउंट, दैट्स इट। इतना सबको क्लियर हुआ? यस मैम। अब ये छोड़ दो, ये जो वर्किंग नोट है ना ये छोड़ दो, मैं बाद में बताऊंगी। अब आप नेक्स्ट फ्रेश पेज पे, फ्रेश पेज बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे, फ्रेश पेज पे बनाएंगे सेम कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट एंड कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, लेकिन सेकेंड ईयर का कॉलम्स सेम जैसे आपने फर्स्ट ईयर के लिए बनाए थे। फिर आप थर्ड पेज पे बनाएंगे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट एंड कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट फ्रेश पेज पे, और कॉलम्स बिल्कुल सेम जैसे आपने फर्स्ट ईयर के लिए बनाए थे। इतना काम करके दीजिए मुझे, आई एम गिविंग यू ओनली 2-3 मिनट्स, सिर्फ लाइंस ड्रॉ करके दीजिए अच्छे से और फिर हम क्वेश्चन शुरू करेंगे। कम ऑन डू इट क्विकली, आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स। पूछ रही हूँ मैम। नहीं आप नहीं दिया है तो मत लिखो ना, फॉर द ईयर एंड 31 मार्च 2013-14-15 दिया ही नहीं है। आप ऐसे लिखो, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, मेरी बात सुनो, आप ऐसे लिखो क्या दिया उसने, 1 ईयर 2 ईयर 3 ईयर, तो आप भी लिखो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट फॉर फर्स्ट ईयर, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट फॉर सेकंड ईयर, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट फॉर थर्ड ईयर। और ये रनिंग कॉन्ट्रैक्ट है, रनिंग कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है एक ही कॉन्ट्रैक्ट बहुत सारे ईयर्स के लिए चल रहे हैं, तो उसकी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस एक ही होती है, अलग अलग नहीं होती, ईयर वाइज कॉन्ट्रैक्ट प्राइस अलग अलग होती है क्या? नहीं। अभी आपने मुझे एक ब्रिज बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया, तो ब्रिज बनाने का प्राइस तो मैं आपसे एक ही चार्ज करूंगी ना, 10 लाख रुपए 20 लाख रुपए। हाँ मैम वो समझा मैम, हाँ मैम वो समझा कि कॉन्ट्रैक्ट प्राइस तो एक ही रहेगा क्योंकि फाइनल तो एक ही, जब आप फर्स्ट ईयर बनाएंगे ना, तो जब आप फर्स्ट ईयर का अकाउंट बनाएंगे ना ऊपर से एक ही बार लिखो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस 10 लाख रुपए, दैट्स इट। बार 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 सेकंड ईयर थर्ड ईयर में कॉन्ट्रैक्ट प्राइस लिखने की नीड नहीं है। ओके मैम। और जो आप पूछ रहे हो ना 31 मार्च क्लोजिंग डेट नहीं दी हुई है, कोई बात नहीं, आप लिखो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट फॉर द फर्स्ट ईयर, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट फॉर द सेकंड ईयर, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट फॉर द थर्ड ईयर, ठीक है? डन मैम, वैसे ही लिख रहे। So shall we begin now? Yes. No, ma'am. एक ही हुआ है अभी तक, दो बाकी है। Guys, you need to be very quick. Come on. You need to be very fast. Lines draw करने के लिए time दिया है. Come on. Particulars amount का full form आप बाद में लिख लेना. अभी के लिए आप लिख दो PA. Particulars amount आप full form बैठ के लिखोगे ना तो मैं आपको उतना time नहीं देने वाली हूँ. So be fast. Okay, see now, let's start with number of items that are given here. Material issued. So tell me for the first year. पहले हम लोग first year ही finish करेंगे. जब तक हम first year finish नहीं करेंगे तब तक हम second year शुरू नहीं कर सकते. Why? Because हमको वो four चीजें brought down. हाँ वो याद है ना, first four rules हमको carry down को brought down करना है. Yes ma'am.
चलो मटेरियल इश्यूड फर्स्ट ईयर, ओनली लुक एट फर्स्ट ईयर, कहाँ जाएगा मटेरियल इश्यूड? डेबिट साइड. वेरी गुड, तो लिखो टू मटेरियल इश्यूड 120,000 एंड यू हैव टू बी वेरी फास्ट, इंक्रीज योर स्पीड. नेक्स्ट टू डायरेक्ट मैम 1,10,000, टू डायरेक्ट वेजेस 1,10,000. डेबिट साइड टू डायरेक्ट एक्सपेंसेस 5,000 डेबिट साइड. कम ऑन क्विकली. टू इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस 2,000 डेबिट साइड. Next, work certified and uncertified. Where we need to show this? Credit side. Come to the credit side. Come to the credit side. Write down by WIP. Underline that word by WIP, and then write work certified. And the next line work uncertified. How much is work certified? 2,53,000. Inner column. Work uncertified? 3,000. Inner column. So add both of them and come to the outer column. 2,56,000. Very good. Plant issued. Come on, debit tell me. Side. Very good. Debit side. Write down two plant bracket at cost. To plant bracket at cost. So it is shown on the debit side and the amount will be in the outer column 14,000. 14,000. Very good. Material on site. Credit side. Buy material on site. Very good. Buy material on site. It has to be shown on the credit side. Credit side. Buy material on site. 2,000 outer column. Because it is closing, that is why you are showing it on the credit side. Okay. Yes, ma'am. Now, the value of plant at the end means written down value is given. For year one, it is 11,200. So, what you will do now, please listen very, very carefully. 14,000 was the cost of the plant and 11,200 is written down value. So, how will you write? Come on, come to the credit side. Buy plant account. Very good. Yeah. Buy plant at site. Less depreciation. Buy plant at site. So what is the value of plant at site? 14,000. First, bring 14,000 in the inner column. Bring this 14,000 in the inner column, which is known as cost of plant. So what you will write? Buy plant at site. 14,000 inner column. Next line. Less depreciation, but I don't know the depreciation. No problem. Come to the next line after depreciation. Write down written down value and write down in the bracket given. Written down value given. So what is the written down value of the first year? 11,200. 11,200. So write down in the outer column 11,200. Written down value which is given has to be written in the outer column 11,200. Now let me know 14,000 minus 11,200. So the balancing figure will be depreciation. Simple. 2,800 will be depreciation. 2,800 will be our depreciation. Depreciation. So is it now clear? Yes, 2,000 in the bracket. 2,800 in the inner column bracket. Very good, Neha. 2,800 inner column bracket. Okay? Okay? Yes, ma'am. Now, what is left? I think one point is left. So what is that? Cash received. Cash received is 80% of work certified. Go to the contractee's account. Contractee's account. Write down there by bank account on the credit side.
make a bracket. What is work certified? What is work certified? 2,53,000. Make a bracket. Make a bracket. 2,53,000 into 80%. So what is cash? 80% of 2,53,000. So what is 80% of 2,53,000? Is it 2,02,400? Correct. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yeah. So write down by bank account 2,02,400. It has to be shown on the credit side of the contractee's account. जो चार लाइन का छोटा अकाउंट बनाए, ठीक है? ब्रैकेट भी बना दिया, आपको कोई डाउट नहीं होगा अभी। अब हम क्लोज करेंगे, और कुछ बाकी नहीं है।